चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते। दोस्तों, इस ब्यूटीफुल नसीद को 3 साल पहले शाज खान एंड सोहेल मोटन यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया गया, जिस पर 12 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज आ चुके हैं। और हाँ दोस्तों, ये दोनों ही इस नसीद के आर्टिस्ट भी हैं। आपको ये इस्लामिक सॉन्ग कैसा लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। दोस्तों, इस नसीद का टाइटल है चल दीन की तबलीग में। उम्मत मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत।